रिब केज के अंदर लंग्स होते हैं। अगर रिब केज टाइट हो गया, झुक गया, तो लंग्स ज्यादा फैल नहीं पाते, है ना। अब आपके ऊपर से ये जो यूं था झुका हुआ, अब वो खुल गया है, अब आपके लंग्स ज्यादा खुल पाएंगे। पहले तो आप 6 दिन अपनी जब करी तब तो कुछ भी नहीं फील हुआ, क्योंकि हम इस पे जब भी कर रहे थे वो हार्ड थी। ओके। अब इतने सेशंस के बाद वो मसल खुल रही है, रिलैक्स हो रही है, प्लस हमारा सीबीडी जो काम कर रहा है, वो तो नहीं दे रहा मैं, टू बी ऑनेस्ट मैं की जो बोलूं मैं नहीं दे रहा वो वाला। आपको लेना पड़ेगा भाई साहब। हाँ लेना पड़ेगा, उससे कुछ नहीं होता। ओके विश्वास मानो। नहीं विश्वास तो मैं आपसे मारूंगा बस। नहीं, सीबीडी ऑयल प्लीज। ओके ठीक है। तो उससे जो सारी जो चीजें है ना, मसल टेंशन सब खुलना शुरू हो जाएंगे। ओके हाँ ठीक है। आ जाओ, करवट लो मेरी तरफ। नीचे वाला पैर सीधा। Relax. क्या बेस्ट पोजीशन में आपकी बैक आ रही है? क्या एक ताकत लगाने या स्ट्रेच करने से पहले जो फील आती है ना, जैसे पहले आती थी रोक रही है, अभी मैंने यहाँ से था बैक, मैंने उसको इतना खींच लिया, तो यानी कि इम्प्रूवमेंट। रिलैक्स, ये बात, ये देखो रिलैक्स हो गया। बाकी पूरी चीजें फ्री है। नेक में वो फ्रीनेस नहीं है जो होनी चाहिए। ओके अब उठ के देखो, सांस लेने में